हे गाइस, मेरा भी नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे ओप्पो रेनो 8 5G के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू सेट रिंगटोन। तो गाइस अगर आप अपने फ़ोन में रिंगटोन सेट करना चाहते तो गाइस यह वीडियो को आखिरी तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा एंड यहाँ पे आपको सेटिंग्स में देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस शो करता है। तो यहाँ पे आप नीचे आके देखिए साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए आप रिंगटोन्स ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पे आप देखिए सिस्टम रिंगटोन्स में आपको कुछ रिंगटोन दी जाती, तो यहाँ से आप सेलेक्ट करके देखिए रिंगटोन सेट कर सकते एंड यहाँ पे आप देखिए ऑन दी डिवाइस पे क्लिक कीजिएगा। तो आपने जो भी थर्ड पार्टी सॉन्ग्स वगैरह म्यूज़िक वगैरह डाउनलोड किए होंगे तो आप सिलेक्ट करके रिंगटोन सेट कर सकते। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि सबको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।